अरे मेहता साहब, हाँ? क्या हुआ? ऑफिस नहीं जाना? जाना तो है, पर बिजली अभी चली गई है। तो बिजली का ऑफिस से क्या लेना देना? अरे बिजली होगी तो इलेक्ट्रिक गीजर शुरू होगा ना। और ऐसे बारिश के मौसम में बिना गर्म पानी के नहाना ना बाबा ना। अच्छा, तो आप भी ना समझ ही निकले। मतलब? अगर आप यूराटोम सोलर वाटर हीटर लगाते तो बिजली का पैसा बचाते और गर्म पानी फ्री में ही पाते। गर्म पानी ये बारिश के मौसम में? हाँ, यूराटोम सोलर वाटर हीटर देता है बारिश में भी गर्म पानी की गारंटी। अच्छा? हाँ, और अब तो 8 साल की वारंटी भी उपलब्ध है। चलिए चलता हूँ। समझदार लोगों की पसंद यूराटोम सोलर वाटर हीटर।